सब्सक्राइब करने के बाद घंटा बजाएं ताकि आप दूसरा अपडेट घंटा भी मिस ना कर पाएं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं वरुण स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपके अपने चैनल इन्फो जंक्शन हिंदी में। तो दोस्तों, पब्लिक डिमांड पे मैं ये वीडियो बना रहा हूं क्योंकि बहुत से लोगों ने कहा है कि आपके लिंक जो है हमें पता नहीं चल पा रहा कैसे साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड करना है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप उन साउंड इफेक्ट्स को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखते रहिए इस वीडियो को। आज इस वीडियो में मैं आपसे इसी बारे में बात करूँगा। तो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है मेरी आपसे। मैं चाहता हूँ यार आप लोग ना मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। मैंने अपनी नई आईडी बनाई है इन्फो जंक्शन पेज से। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ से मुझे फॉलो कर लो। वहाँ पे हम कर सकते हैं डीएम, डायरेक्टली मैसेज। तो वहाँ से बात ज़रा थोड़ी साफ भी रहेगी कि कैसे हमें क्या करना है। तो चलो फिर हम अपने पहले मेथड की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप इसे फ़ोन में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये खोला मैंने अपना फ़ोन और अपना यूट्यूब ऐप खोल लेना। फिर मतलब वीडियो खोलनी है आपको मेरी। अब मैं अपनी वीडियो खोल लेता हूँ यहाँ से। तो ये है मेरी लास्ट वीडियो डेली सोप की, पार्ट 2 था जो कि। तो इसमें मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको ये लिंक दे रखा है डाउनलोड करने का। अब मुझे समझ नहीं आ पाता है कि आप लोग कर क्यों नहीं पाते हैं। तो चलो मैं वीडियो में बताने वाला हूँ। इस लिंक पे क्लिक करना और क्रोम ब्राउज़र में खोल लेना अपने। तो ये क्रोम में खुलेगा और यहाँ पे आपका चलेगा 5 सेकंड का ऐड, उसे आपको स्किप कर देना है। इसको ब्लॉक कर देते हैं और ये देखो राइट साइड में, टॉप राइट साइड में सेकंड का ऐड चला और ये ऐड आपका स्किप ऐड आ गया। लिख के यहाँ पे से आप स्किप ऐड कर दीजिए और आप मेरी वेबसाइट पे सीधा पहुँच गए हो। अब नीचे मैं जाता हूँ, जिप फाइल आपको यहाँ से आता होगा करना। ये रही जिप फाइल और इसको मैं यहाँ से डाउनलोड कर लूँगा ड्राइव के थ्रू। अपना डाउनलोड कर लीजिए आप। तो हमारे एक भाई ने पूछा था कि इन्हें एक्सट्रैक्ट कैसे करना है, तो मैं भी वो आपको बता देता हूँ। RAR का सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लेना और आपने आइकन देख लिया होगा कैसा है। और फिर यहाँ से आप अपना फ़ोल्डर ढूंढ लीजिए जहाँ पे वो डाउनलोड हुई है फ़ाइल। यहाँ पे ये वाली जिप फाइल है। अब मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से और इसे मैं एक्सट्रैक्ट कर दूँगा। तो चलो फिर अब मैं अपने सेकंड मेथड पे आता हूँ जो कि है पीसी में कैसे डाउनलोड करना है। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि पीसी खोलते ही आपको वही प्रोसेस दोहराना है, कुछ करना नहीं है। ये रहा मेरा यूट्यूब चैनल और ये रही मेरी वीडियो। इतनी सारी वीडियो हैं, आप कोई भी सिलेक्ट कर लेना है इनमें से। मैं आपको फिर से डेली सोप वाली वीडियो दिखा रहा हूँ। अरे वाह, ऐड चल रहा है यार। चलो शो मोर पे आते हैं और नीचे देखो, ये देखो फिर से इसमें भी दिखा रहा है डाउनलोड साउंड इफेक्ट्स को कैसे करना है करके लिंक दे रखा है मैंने। इस लिंक को मैं दोबारा खोलता हूँ और दोबारा आप देख सकते होगे कि यहाँ पे चलेगा 5 सेकंड का ऐड जिसको हम कर सकते हैं स्किप। ये देखो टॉप राइट साइड में 5 सेकंड का ऐड चला और इसको मैं कर देता हूँ यहाँ से स्किप। और स्किप करने के बाद हम फिर पहुँच गए अपनी वेबसाइट पे और यहाँ से आपको वही प्रोसेस दोहराना है। नीचे जाके ये रही मेरी जिप फाइल, इसको यहाँ से इसको डाउनलोड कर लेना है और आपके साउंड इफेक्ट्स आपको सारे मिल जाएंगे। तो गाइस, उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होगा कि ये साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड कैसे करना है पीसी में भी और लैपटॉप में भी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर देना मन हो तो। और साउंड इफेक्ट्स की वीडियो बहुत जल्द आने वाली है। तो अगली वीडियो तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।